हेलो फ्रेंड्स, एमएस टेक्निकल पिंटो चैनल को स्वागत। फ्रेंड्स, आज आपण मानक सोनी होम थिएटर रिपेयर आपण माने किपरि करिवे आज आपण मानक देखेदेवी। फ्रेंड्स देखंतु, सोनी रो एटा होचे आपण मानकर ब्लूटूथ किट बा डिस्प्ले। आपण माने एटी यूएसबी माध्यम रे डिस्प्ले यूज करंती। या पर आपण मानकर देखंतु फ्रंट साइड वॉल्यूम देची, ता सहित आपण मानक बेस देची। आ गोटे देखंतु फ्रेंड्स, यार ऑफर पई साइट रो देची, केवल एटा ऑफर बा बेस दब। आ देखंतु फ्रेंड्स, एटी आपण मानकर ऑडियो इनपुट आ ऑडियो आउटपुट देची। एटा होची लेफ्ट साइड होची ऑडियो इनपुट आ राइट साइड जो चारटा पिन अछि आपण मानकर ऑडियो आउटपुट वायर। फ्रेंड्स, यार प्रॉब्लम थिला जे जो ऑडियो आउटपुट बा जो चारटा स्पीकर आपण मानकर टोटल बाजू नाही। यार प्रॉब्लम कोन आ या को किपरि रिपेयर करबा आज आपण मानको वीडियो रे पूरा सब डिटेल्स देखेबी। फ्रेंड्स, यदि आपण माने एई भली उड़िया रे इलेक्ट्रिकल विषय रे वीडियो देखा पय चाहती ताले हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु एवं बेल आइकन मध्ये दबाइ दियंतु। हम जते बेले नवा नवा वीडियो तैयार करिवो आपण मानक पाखर जाई पहुंचीबो। फ्रेंड्स, आपण मानको किपरि या को खोलिबा किपरि रिपेयर करबा आपण मानको डिटेल्स देखा देबी। फ्रेंड्स देखंतु, मु करंट देली ऑन कली, ये डिस्प्ले लाइट आसिला, ता सहित भी सब ठीक ठाक अच्छी। करंट दवा द्वारा करंट ठीक रोची। पेन ड्राइव पुरेली देखो फ्रेंड्स, केवल ऑफर टाइप बाजुची, ये स्पीकर बाजू नहीं। आपण मानक एटी देखौची, फ्रेंड्स देखंतु, बेस केवल ऑफर स्पीकर बाजुची, ये आग स्पीकर बाजू नहीं। आपण मानक भी कोड काढ़ी अलग पिन लगे देखो। फ्रेंड्स देखंतु, ऊपर स्पीकर टोटाली बाजू नहीं। ऊपर स्पीकर बाजू नहीं। कौन करवा, ये जो पछपट पैनल बोर्ड टी आपण माने टोटाली खोली देबा पय पड़िबो। आपण माने लक्ष्य करंतु, साइड रे देखो जो नट गुड़िक बा स्क्रू गुड़िक लगी आपण माने से गुड़िक आपण माने खोलिया पय पड़िबो। फ्रेंड्स देखंतु, हम टोटल नट खोल देइछु। आपण मानकु कवर काढ़ी देखौ। फ्रेंड्स देखंतु, या भीतर एइबळे सिस्टम अछि। आपण मानकु गुटी गुटी करी टेस्ट करी देखा देबी यार फॉल्ट कौन अच्छी और आपण माने किपरि रिपेयर करेंगे। फ्रेंड्स देखंतु, आम टोटाल खोल देइछु। या पर आपण माने लक्ष्य करंतु, ये जोटा आपण मानकर स्पीकर लगे बा ऑडियो आउटपुट बा ऑडियो इनपुट जो पिनटे देखंतु एटा हलुची। आम या पेस्ट लगे कि भी आपण माने जॉइंट करि पारबे, किंतु पेस्ट लगेवा द्वारा पछपटू देखंतु आपण मानकु देखे दउची। ये जो स्क्रू लगी, स्क्रू प्लाइट भांगी जाइए। आपण माने पेस्ट लगे देले ये बेसी दिन लास्टिंग रही, कम दिन भांगी जीवो। आपण मानकु गोटे आइडिया देखो। फ्रेंड्स, आपण माने ए आइडिया रे रिपेयर कले आपण ए जो जिनसटी आपण मानकर आउ जते पाखर पुश करबा द्वारा आपण मानकर भांगीबो नाही। फ्रेंड्स देखंतु, आपण मानकु ए भली गोटे यू टाइप रे आपण मानकु भातरे आपण मानकु बनेया पय पड़िबो। फ्रेंड्स देखंतु, एठी गोटे होल अछि, ऊपर गोटे होल अछि। आपण माने ए होल रे देखे दउछ। फ्रेंड्स देखंतु, फ्रेंड्स आपण माने ए भली करी सेटिंग कर देबे। आ तापर आपण माने एठी नट बोल्ट द्वारा आपण माने एको टाइट कर देबे। फ्रेंड्स देखंतु, आपण माने प्लायर आपण माने जो होल करते जो प्लेट रो बा जीआई प्लेट रो आपण माने प्लायर होल कर देबे। हमें होल ऑलरेडी करिक रखिछु। फ्रेंड्स देखंतु, फ्रेंड्स हमें होल ऑलरेडी करिक रखिछु। आपण माने मार्किंग करिक होल कर देबे। आपण मानको या को पूरा टाइट करिक आपण मानको वीडियो देखौची। फ्रेंड्स एकुटिया आपण मानको वीडियो करछि, एतमे असुविधा होची। आपण माने वीडियो कंटिन्यू देखंतु। आपण माने हमकु टिके सपोर्ट करंतु। हम एई बडी आपण मानको उड़िया रे इलेक्ट्रॉनिक एंड इलेक्ट्रिकल विषय रे वीडियो रिपेयरिंग आपण मानको नै के आसीबो। फ्रेंड्स आपण मानको एटा टाइट करिक देखौची।
फ्रेंड्स देखंतु आम स्क्रू माध्यम पूरा भलसे टाइट कर देइछु आपण मानक पुश करके देखे दूची या पछकू जीवार नहीं आपण माने पिन लगाव द्वारा ये हलिबार नहीं। देखो फ्रेंड्स आपण मानक हाथ भी मांडी देखे दूची देखो पूरा फिक्स होगी रहा पूरा मजबूत काम है। या पर आपण मानक देखे देवी फ्रेंड्स स्पीकर न बाजार कारण। फ्रेंड्स देखो आम सब चेक कला ता भीतर सब आइस गुड़ी सब ठीक थिला हम पिन सेटिंग कर सारा पर आम देखिलु जे ये जो आपण मानकर जो स्पीकर जो वायर गुड़िक लगी वायर तार गुड़िक आपण मानकर पूरा डैमेज हो गलानी से ये आपण मानकर बाजुलानी आम ये वायर तार गुड़िक आम टोटाल सब चेंज करदे। आपण मैंने देखु स्क्रू चार्टा देती आपण मैंने स्क्रू चार्टा खोलला पर स्पीकर बाहर पड़ो आपण मैंने मस्त चेंज करदेव। मुझे आपण मानक स्पीकर चेंज करके तार गुड़िक आपण मानक सब देखा। फ्रेंड्स देखु आम स्पीकर वायर चेंज कर दीचु ता सहित आपण मानक ये इंटेक्स कोड आपण मानक बाजार मिल आपण मैंने किणी आनी इंटेक्स कोड भी आपण मैंने लगेदेवे। फ्रेंड्स आम वायर सब चेंज कर दीचु या पर आपण मानक स्पीकर होम थिएटर लगे देखा बाजुची नहीं। फ्रेंड्स देखु आम चार्टा जाक स्पीकर आपण मैंने वायर चेंज कर देइछि यार सब ठीक प्रॉब्लम किसी असुविधा नथिला केवल पिन टी आपण मानकर लूज होता भारी होता आ सहित आपण मानकर जो स्पीकर वायर गुड़िक सब नष्ट होता आम बर्तमान सब रेडी कर देइछु। भाई मैंने आपण मानकर जब भी किसी प्रॉब्लम थी आमको कमेंट करूँ। बर्तमान ये होम थिएटर किसी अलग प्रॉब्लम किसी बाहरी ना आपण मानक वीडियो देखे पारना जदि आपण मानकर किसी प्रॉब्लम थी आमको कमेंट करूँ। आम नेक्स्ट होम थिएटर रिपेयर विषय में आपण मानक देखेबी यार प्रॉब्लम कौन अच्छी आ किपर रिपेयर करवा चलते। फ्रेंड्स आपन थोड़े बजे देखे दूसरी ये सब बाजुची कि नहीं। फ्रेंड्स देखो करंट देइछि आपण माने सब स्पीकर कान रे लगे देखिपारे। देखो फ्रेंड्स सब स्पीकर गुड़ी बाजुची कौन किसी असुविधा ना। फ्रेंड्स जब वीडियो भल लगी तो आमको गोटे लाइक दिंतु और आपण मान कमेंट कहतु आपण होम थिएटर प्रॉब्लम कौन अच्छी आपण मानक वीडियो माध्यम सब देखेबू। धन्यवाद। जय जगन्नाथ।